लिहाज से छोटा देश है, बदनाम देश है और आर्थिक रूप से भी बहुत तंग हालत में है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, इतना बड़ा देश है, भारत की पूरी दुनिया में इज्जत है, लेकिन इसके बावजूद दुष्प्रचार के मामले में पाकिस्तान भारत पर भारी पड़ रहा है। इसके बावजूद धर्मनिरपेक्ष देश कैसा होना चाहिए, लोकतंत्र कैसा होना चाहिए, इस बारे में पाकिस्तान से रोज भारत को लेक्चर मिलते हैं। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे आजकल लगते हैं और पूरा देश बस देखता ही जाता है। जरा सोचिए, क्या भारत जिंदाबाद के नारे कभी पाकिस्तान में